ये है इस दीमक रानी की मौत का चक्र, जो अब इसके मरने पर ही खत्म होगा, क्योंकि ये सभी दीमकें अपनी ही रानी को चाट चाट कर मौत के घाट उतार देंगी। लेकिन क्यों? क्योंकि ये रानी बूढ़ी होने की वजह से मरने की कगार पर पहुंच चुकी है। दरअसल एक रानी अपनी पूरी जिंदगी में 20 करोड़ से भी ज्यादा अंडे देती है और इस पूरे अरसे में ये सभी वर्कर दीमकें उसके खाने पीने और साफ सफाई का अच्छे से ख्याल रखती हैं। लेकिन जब यही रानी बूढ़ी होकर मजीद अंडे नहीं दे सकती और मरने लगती है, तो ये सभी दीमकें उसे चाट चाट कर मौत के घाट उतारने के बाद उसके न्यूट्रिशियस फ्लूइड को चूस लेती हैं।